ये है सेलो क्विक बॉयल 900 इलेक्ट्रिक केटल। इसकी बॉडी स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है और ये केटल 1200 वाट की है। कैपेसिटी इसकी 1 लीटर है। इसमें ऑटो शट ऑफ प्रोटेक्शन का भी फीचर दिया गया है और इसमें इंडिकेटर भी दिया गया है। वाइड माउथ दिया गया है जिससे क्लीन करने में आसानी होती है। इसके ऑनलाइन प्राइस हैं 1179 और मेरी शॉप पे आपको मिल जाएगा डिस्काउंट के साथ 800 रुपये का। इसके साथ ऑफ़र ये है, ये ऑल इंडिया फ्री डिलीवरी के साथ है। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप बता सकते हो आप पेमेंट करके लेना चाहते हो या फिर COD पे लेना चाहते हो। मेरी इलेक्ट्रॉनिक शॉप का एड्रेस है ऐसे डिस्काउंट बाज़ार।